accent little bit here. Ah. So, yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Oh, wait. मैं actually अभी land करी हूँ मनाली से and I got late. I am yet to see the film, तो मुझे दोबारा देखनी पड़ेगी. But I spoke to Tisca and she was extremely happy क्योंकि लोगों का response बहुत अच्छा रहा. It's quirky, it's edgy, it's there's humor. तो it's something जो मैंने पहले कभी attempt नहीं किया and I'm very very excited to now go in for the Q&A. Okay, so tell us about the character you're playing. I can't tell you about the character because then it just reveals everything. I can't get the cat out of the box. But it's interesting. I think meri inclination rehti hai thodi quirky, edgy characters ko leke. So I think this is one like that, but yet very, very different. Also, I'm getting to play opposite Anurag. He was my first films director, first Hindi films director. And tab se hum logon ki dosti bahut achhi rahi hai. Aur I don't know agar aap logon ne film dekhi hai ya nahi dekhi hai. But jab aap dekhenge to aapko samajh mein aayega, things were very very awkward for him, not for me. But I think on the whole, Tisca, Anurag and me, I believe we make a great ensemble, and Churri will be cutting edge. So how was your experience with Anurag sir and Tisca? Tisca I know for very very long. Tisca I know for a very very long time, many many years actually, and it's the first time we're getting to work together, and I'm really really grateful to her for A, penning down with Mansi, who's directed the film, something really out of the box, and secondly for thinking of me to play this role, and Anurag to of course he's my buddy and we became buddier after this. So Mami mein bhi ye movie sorry is short film Mami mein bhi dikhane wale. How does it feel ki like Mami mein देखिए मैं आपको एक बात बताती हूँ. मैं कल पूरा दिन शूट करके मनाली में रात को 12 बजे पैकअप करके 4:30 बजे उठ के मनाली टू कुल्लू ड्राइव करके कुल्लू से चंडीगढ़ एंड चंडीगढ़ से बॉम्बे फ्लाइट पकड़ के अभी लेट आ रही हूँ क्योंकि मेरी फ्लाइट लेट थी. दिस इज़ व्हाट माय फिल्म प्रीमियरिंग एट मामी मीन्स टू मी. आप सब कुछ बता देंगे? नहीं आप बताइए कि मैं तो नहीं बताऊंगी. आई वांट पीपल टू वॉच द फिल्म. ओके मैम आपकी रिएक्शन जानना चाहता हूं. एक शॉर्ट फिल्म के वजह से फीचर फिल्म जो लॉन्ग फिल्म होती है वो इफेक्ट हो रही है. जैसे देखा जाए तो शॉर्ट फिल्म में 20 मिनट्स में पूरा सेगमेंट दिखाया जाता है और लॉन्ग स्टोरी उसमें अराउंड 2 आवर्स और लग जाते हैं. तो आपके हिसाब से क्या लगता है उसके वजह से इफेक्ट हो रही है इंडस्ट्री की? इफेक्ट आई थिंक इट्स ऑलवेज अ गुड इफेक्ट बिकॉज हम और मीडियम्स ऑफ सिनेमा ऑफ स्टोरी टेलिंग को इनक्रेज कर रहे हैं. तो ये इफेक्ट तो ऑफकोर्स देर इज़ ओनली वन इफेक्ट विच इज़ पॉजिटिव बिकॉज हम लोग ऑडियंसिस के लिए कहानियों को देखना एक्सपीरियंस करना महसूस करना और भी आसान बना रहे हैं. सो आई थिंक इट्स ग्रेट या पीपल आर गेटिंग इन टू वेब पीपल आर फिल्म मेकर्स आर मेकिंग शॉर्ट फिल्म देर शॉर्ट नैरेटिव्स देर क्विक एंड देर एंटरटेनिंग. And what else do you want? Okay, any जिस तरह से फिल्म में एक मैसेज है, तो आप बताइए कि इस तरह से कुछ मैसेज देना चाहेंगी दुनिया? मैं तो कोई मैसेज नहीं देना चाहती क्योंकि मैं कोई मैसेज नहीं देना चाहती हूँ क्योंकि मैं जज नहीं करती हूँ. हाँ मेरे लिए मेरे डूज एंड डोंट्स हैं लेकिन वो एक अलग चीज़ है, वो एक अलग किताब है. लेकिन आई थिंक टू ईच हिज ओन. मेरा ओपिनियन इनफिडेलिटी को लेके ये है कि आप
एक किताब बंद करके दूसरी किताब उठाइए. सो आई एम डूइंग अ वेब सीरीज फॉर एकता फॉर बालाजी आफ्टर मेनी मेनी इयर्स. जी एंड इट्स अ सॉर्ट ऑफ एन एनसेम्बल बट राजीव एंड मी आर प्लेइंग द लीड. वन इज दैट, द अदर आई कांट टॉक अबाउट. जब मेकर्स फील करेंगे कि वो बताना सही समझेंगे. आई एम अंडर an NDA right now, so I can't disclose. And there is Sujoy's short film, another short film that I'm doing with Sujoy Ghosh. It's not a short film, it's a 45-50 minute film for it's a telefilm on a channel that I can't talk about right now. Thank you. Happy Diwali. I'm very, very happy. No firecrackers this time. No noise pollution. No nuisance. No air pollution. It's going to be a peaceful, joyous, happy Diwali. And may you all have a very, very safe Diwali. And this Diwali aapki zindagi mein ek turnaround point bane khushiyon ka aur khushiyan baantne ka. Thank you so much. चटनी के बाद हमारी कोशिश थी कि एक काइंड ऑफ सीक्वल जैसा बनाएं, पर आई डिडंट वांट टू मेक अ डार्क फिल्म और अ फिल्म व्हिच इज़ अगेन
like a it has to be a thriller but a comic thriller. So we were very clear on the kind of format. हमें almost एक साल लग गया ऐसी script ढूंढने में. And today we saw the first show and it was just so fabulous the audience response. And बस हम लोग wait कर रहे हैं कि कब हम छुरी को और अब हम लोग wait कर रहे हैं कि we should release छुरी and show it to the world. ये मैं बोल रहा था कि ये सारे हस्बैंड को क्या कहना चाहेंगे आप जो अपनी वाइफ के अलावा और भी जाते हैं आप सिर्फ चटनी और छुरी देख लीजिए उसके बाद मेरे को जो कहना है मैंने अपनी फिल्मों के थ्रू कह दिया है अनुराग सर ने कहा कि सिर्फ आपकी वजह से ही उन्होंने साइन की मूवी तो ऐसा आपने क्या कहा था कि उन्होंने झट से आगे आई थिंक ही रियली लाइक चटनी बट मैंने भी बहुत प्यार से उन्हें मनाया था लोगों का रिस्पॉन्स कैसा रहा अंदर फैब्यूलस वी आर वेरी हैप्पी Very happy. How was Anurag as an actor on this podcast? He was amazing, Anurag. Yeah. Anurag Kashyap as an actor was fabulous on set. ऐसे एकदम बच्चे जैसी एनर्जी एंथुजियास्टिक फ्रेश हाँ हाँ मैं एक बार और करके दिखाता हूँ ही डिडंट गेट एनी ऑफ द डायरेक्टर ऑन सेट बट सपोर्टिंग इंकरेजिंग कहा थोड़े और घंटे रहना है मैं और थोड़ी देर भी रह जाता हूँ सो इट वॉज जस्ट अमेजिंग शॉर्ट फिल्म्स आर द फ्यूचर बिकॉज पीपल ऑन देयर मोबाइल फोन्स वांट टू सी समथिंग विच इज़ 5, 10, 15, 20 मिनट्स जब यू नो एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं ट्रैफिक में एक ये तरह का माइक्रो कॉन्टेंट विच इज़ गोइंग टू बी बिग एंड द अदर थिंग विच इज़ गोइंग टू बी बिग इज़ बिंज वॉचिंग लोग पीपल 5, 6, 7, 8 एपिसोड 1, 2, 3, 4 घंटे सैटरडे को बैठ के या संडे को बैठ के अपना फेवरेट शो या अपना फेवरेट फिल्म देखना चाहते हैं सो आई थिंक ये दो तरह के पोलराइज हो जाएंगे या तो माइक्रो कंटेंट या बिंज वॉचिंग इस दो तरह के कंटेंट्स में पोलराइज हो जाएगा व्यूअरशिप मैम डू यू थिंक क्या शॉर्ट मूवी के वजह से लॉन्ग फीचर फिल्म इफेक्ट हो रही क्योंकि एक 20 मिनट्स में पूरी कहानी बताई दी जाती है और फीचर फिल्म में 2.5 घंटे लग जाते हैं उसके वजह से आपको नहीं लगता थोड़ा बहुत फीचर इफेक्ट हो रही है मूवी नहीं आई डोंट थिंक कि फीचर फिल्म्स को कुछ इफेक्ट करेगा बिकॉज कुछ कहानियाँ 15 ही मिनट डिजर्व करती है अगर उस कहानी को आप लंबा खींचोगे तो वो पतली हो जाएगी उसके अंदर उतना सब्सटेंस नहीं बचेगा सो आई थिंक द आइडिया इज़ कि देर आर फिल्म्स विच रिक्वायर 2, 2.5 आवर्स 3 आवर्स नॉट 3 आवर्स बट मे बी लाइक 2.5 आवर्स 2 आवर्स स्टफ लाइक दैट एंड देर आर सर्टन फिल्म्स विच ओके सो या तो आप व्हाट वाज आई सेइंग नाउ फॉरगॉट फीचर फिल्म हाँ सो आई थिंक फीचर फिल्म्स की अपनी कहानी उसका अपना ड्यूरेशन होता है जिस आपको 1.5-2 घंटे चाहिए 2.5 घंटे चाहिए टू फिनिश दैट स्टोरी पर कुछ आइडियाज़ हैं विच आर ओनली लाइक 15 या 20 मिनट में यू कैन फिनिश दैट आइडिया उसको खींचोगे तो वो फिर पतला हो जाएगा तो हम मेरे हस्बैंड के मोजे नहीं गायब होते थैंक यू आप क्या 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 सर्टनली द डिजिटल स्पेस प्रोवाइड्स फॉर पीपल टू बी एबल टू फ्रीली एक्सप्रेस देर इज नो कर्टेलिंग ऑफ कॉन्टेंट ऑन द शॉर्ट स्पेस एंड इन डिजिटल So the content can be far more true to the way the story needs to be told, which I think is just fabulous. Yeah, thank you. It's my pleasure. मतलब नीरज के साथ काम करना it's absolutely an honor. रोल तो बहुत खूबसूरत था बट फिल्म बहुत खूबसूरत एंड द फिल्म इज बिगर देन द एक्टर ऑलवेज सो आप मानती हैं कि हर जो दुनिया के जितने भी मैन फ्रेटर्निटी के लोग हैं उनको ये मैसेज
देना बहुत ही जरूरी है कि वो एक जगह पे बैठ के एंजॉय कर रहे हैं और अपनी वाइफ को ये लाओ वो लाओ, फिर जिस तरह से आप जाके बैठ के फिर कूलर के सामने जाके बैठ, उस तरह से मैसेज देना जरूरी है। यू नो मैसेज बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड ये इंटरनली हर इंसान को समझना चाहिए, क्योंकि मंजू जो चीज़ के लिए वो जो एंड में आकर बैठती है, इट्स नॉट अबाउट वन अपमैनशिप, मतलब मैं तुमसे ज़्यादा पावरफुल हूँ या मैं तुमसे मेरा दर्जा बड़ा है। शी इज़ नॉट फाइटिंग फॉर फेमिनिज्म एट ऑल, वो सिर्फ इक्वालिटी की बात कर रही है। अगर आप वहाँ बैठ सकते हैं तो मैं भी यहाँ बैठ सकती हूँ, मेरा भी घर है, इट्स एज सिंपल एज दैट। सो ये बात तो हर इंसान को खुद को समझनी चाहिए, एंड इट हैज़ टू नॉट, आई मीन इट इज़ नथिंग टू डू विद अ मैन वुमन थिंग, इट जस्ट हैज़ टू डू विद इक्वालिटी, इतनी सिंपल सी बात है। Extremely encouraging, and you can experiment without having to, you can experiment without having to worry what if it doesn't work. I mean, you can tell your short stories. It's also a difficult medium because there's so much to tell and there's such a short time, but you can go out and take a risk and take a chance and say, you know what, I'm going to do this because I love it. Well, I guess yes. I mean, it's never less. It's never less. And but it's already, you know, started. The rolling is already started. People are looking forward to short films. So the viewership is much more. The sponsorship is much more. People want to be associated with films like this. So yeah, I think it's been set in motion. Thank you. Okay. मैं जूस तो पसंद करता हूँ, लेकिन जूस का एक और अर्थ है कि रिस्पेक्ट, इसीलिए मैंने फिल्म का नाम भी जूस रख दिया था, क्योंकि एंड में वो जाके जैसे बोलती है कि जैसे पुरुष प्रधान जो समाज है उसके बीच में हम लोग ये बोलते हैं कि मर्द वहाँ बैठे हैं औरतें यहाँ बैठी हैं, तो वो जाके अपना प्लेस क्लेम कर दी कि मैं, मुझे भी यहाँ बैठने का हक, इसलिए वो बैठे। नो, इट इज़ अ वेरी बैड इंडियन मेंटेलिटी टू थिंक दैट वे, बिकॉज I really genuinely enjoy short films more because it's A, you can get adventurous, you have total freedom to do what you want to do, and it also puts you in a discipline of time, so that really pushes you to tell a story at the shortest possible time. Is it superstars of Bollywood ever taking part? I mean, they are, I guess, like, you know, Bombay Talkies was the one where I think a lot of stars are taking place, and even stars are waking up to that. I mean, a lot of stars have, you know, expressed interest in doing a short with me, so it's pretty much there. See, there is a concept, like my first film show, it was released as a compendium of a couple of shorts together. So it could also be a revenue model that way. It's like an anthology of 4 or 5 short films together and released as a film. That's all. Thank you. Thank you.